Pandit Om Shukla did a really nice job with the puja. It was short, it was succinct, and it was a really nice explanation of how Hinduism is interpreted by others, but how it should be interpreted. It was great for the kids to really understand more about Hinduism, and I think he was also very enthusiastic and passionate about it. So I think everyone really enjoyed it. For the first time, I think a puja was very, very enjoyable for everybody. It was a good job. Hi, Pandit Ji Om Shukla did a fabulous job at my daughter's barsa. We invited him over to do the puja for my daughter's naming ceremony. He came, he was very knowledgeable. He really brought a nice spirit to the room, and he was able to really pull the crowd together and make the barsa feel very intimate and beautiful. Also, what I liked about the puja was that Pandit Ji Om Shukla was able to explain the Hindu concepts to everyone in the room, understanding, you know, about the different deities and, you know, the you know, just the importance of Hinduism. So we thought that was a very good touch to the puja. And it was a great ceremony. Thank you. Thank you. पंडित ओम शुक्ला शास्त्री जी आज पहली बार हमारे घर में आए एंड पूजा दैट ही परफॉर्म वाज एक्सलेंट एंड आई थिंक एवरी वर्ड दैट ही सेड वाज अंडरस्टूड आई थिंक दैट्स व्हाट इज नीडेड इन द कंट्रीज आउटसाइड इंडिया बिकॉज पीपल डू टेंड टू फॉरगेट हाउ थिंग्स आर स्पोकन श्लोकस आर स्पोकन इन संस्कृत एंड दे डोंट अंडरस्टैंड द मीनिंग बट शास्त्री जी हैज डन ट्रेमेंडसली ग्रेट जॉब understand what the meaning of those slogans are and why we are performing this puja. So great work, Shastri Ji, keep it up. Thank you. बहुत अच्छी लगती है आपकी पूजा पंडित जी, बहुत बहुत धन्यवाद. इसलिए जब हमारे बच्चे पैदा हुए, उनके मुंडन और अभी हमारे घर की गृह प्रवेश, सब पूजाओं के लिए आपका ही ध्यान आता है मन में, और आप हर चीज़ सरलता से करते हैं और फिर उसका मतलब भी समझाते हैं. और फिर हम दोनों नॉर्थ और साउथ के हैं, फिर भी आप दोनों का मेल जोल करके सबको अच्छे से सिस्टमैटिकली करते हैं, एक्सप्लेन करते हैं. तो वी आर वेरी हैप्पी. थैंक यू. थैंक यू. थैंक यू. सो द पूजा वाज वेरी नाइस, इट वाज वेरी हार्मोनियस. सो द पूजा बाय मिस्टर ओम शुक्ला शास्त्री वाज वेरी नाइसली डन. पंडित ओम शुक्ला शास्त्री जी ने बहुत अच्छी पूजा कराई और देवी के जो नौ रूप हैं वो बहुत अच्छी तरह समझाए और धर्म का अर्थ बहुत अच्छी तरह समझाया. पहली बार सब समझ में आया. पूजा बहुत अच्छी थी और जो देवी के नौ रूप थे वो बहुत अच्छी तरह समझाए पंडित जी ने. धर्म का अर्थ भी और धर्म का अर्थ सब बहुत अच्छे से समझ आया पहली बार. बहुत अच्छा अनुभव रहा, बहुत अच्छी पूजा हुई विधि विधान से. और लग रहा है कि इंडिया में है, जैसे इंडिया में जैसे पूजा होती है सोचते हैं, और यहाँ पे यूएस में वैसी पूजा मिल गई. सोच नहीं रहे थे गृह प्रवेश की पूजा वैसी मिल गई, तो काफ़ी सही रहा अनुभव. We have been having a very learned, but he is really a scholar. While carrying out the traditional ceremony, what we enjoy is he doesn't only live with the shlokas of Sanskrit, he tries to give you in a small casket the net ideas and the
purpose of this puja. And I can tell you, we enjoy it at that time, and many, many times when we are alone and are in trouble or pain, that sort of course or teaching that he explained help you, give you comfort, and give the sense of companion that you are not alone this world. You are not alone suffering. There are so much you can do. It is not only those shloka, but they touch you inside and help you to live a more peaceful, satisfying life, and give you an opportunity to think about our neighbors, brothers, sisters, community at large. And we have come to this country as immigrants, and we have an opportunity to be able to spread our culture, and our local brethren, they get so much impressed that they join and are surprised that India, in their own perception few years earlier, was a country of snakes and cows and all sorts of pundits and jugglers and charmers. They are surprised that we have so much wealth of culture and spiritual achievement and dedication to our religion, not only to do a puja, but inculcate in your living life and community. May God bless you, and such a pundit, such a learned preacher should be encouraged to spread the view and also make people, attract people to our philosophy, our way of life, so that we don't feel downtrodden, but proud and head up and feel great when we go, that we have left something memorable to help our community in this country. Thank you. आप जैसे पढ़े लिखे और अच्छी शिक्षा देने वाले हम लोगों को, सब बच्चों को, ये बच्चे जो छोटे हैं हमारे, अब ग्रैंड चिल्ड्रन, ग्रेट ग्रैंड चिल्ड्रन भी हैं यहीं पर, वो सब सुनते हैं तो उनके ऊपर ये असर पड़ता है कि संसार में खाना पीना ये वो खाली यही नहीं है, सब बड़ों का आशीर्वाद चाहिए, कम्युनिटी सर्विस चाहिए, और उसके लिए आप सब शिक्षा देते हैं, सो धन्यवाद, शुक्रिया। हाँ जी, हमें पंडित जी का जो उन्होंने हवन कराया है बहुत अच्छा लगा है, सारे मंत्रों की उन्होंने बहुत अच्छे से डिस्क्रिप्शन दी है कि हाँ जी बच्चों को समझ आ जाए, और हम विदेश में आके ऐसे लगे कि जैसे हमने इंडिया का ही सारा जैसे वहाँ पे कराते हैं, और पंडित जी का बहुत बहुत शुक्रिया तो जिन्होंने इतना अच्छा पाठ कराया, और हम विदेश में आके इंडिया का ही महसूस कर रहे हैं सब कुछ, और आज मेरे बेटे ने नया घर लिया है, मुझे बड़ी खुशी हुई है कि मैंने इंडिया जैसे ही उनकी पंडित जी ने पूजा कराई है, तो पंडित जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और आपने बहुत अच्छा हमारे को खुश किया है यहाँ आके, और आपका बहुत आज ही हमारा ध्यान ओम शुक्ला जी आवा था, अन्य वास्तु पूजा करावी, मूल सरस करावी, बहुत ध्यानी है, उदाहरण सारी रीते आपे छे ने या
पंडित जी ओम शुक्ला शास्त्री जी, आप हमारे यहाँ 4 साल से आ रहे हैं, हमें बड़ा आनंद आता है जिस तरह से आप पूजा कराते हैं, बड़ी शांति से, आराम से समझा के, इनफैक्ट मेरे बच्चों को भी समझा के, तो हमें बड़ा आनंद आता है, हमें बड़ी शांति मिलती है, तो बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ जी पंडित ओम शुक्ला जी, जब भी आप हमारे यहाँ आते हैं ऐसे लगता है कि मतलब इतनी आप आ गए, ऐसे लगता है शांति आ गई घर में। आप इतनी अच्छे से हमें सब पूजा वूजा कराते हैं, सारा मंत्र हमें समझाते हैं हमारे बच्चे। पंडित जी आप हमारे इतने साल से आ रहे हैं, जो सबसे अच्छी चीज़ हमें लगती है, जो आप बड़े शांति से, बहुत कामली, आराम से और बहुत अच्छे से समझा के जो पूजा कराते हैं, उसमें बड़ा आनंद आता है, तो बहुत बहुत लगता है कि पूरा घर का माहौल ही एकदम शांत हो गया, इतना ऐसा लगता है प्यार भरा माहौल हो गया जब भी आप पूजा कराते जाते हैं, इसलिए थैंक यू। पंडित जी हम बहुत सेटिस्फाइड हैं आपसे, हमें जो ज्ञान मिला है, हर चीज़ आपने जो समझा कर हमें बताई गई है, हम आज हमारा घर का एक नई न्यू गृह प्रवेश है और एक वो नई न्यू वो होती है, एक नई शुरुआत भी है, जिसमें आपने आकर हमें बहुत जो है खुश किया, हर चीज़ जो आपने बताई वो हमें बहुत समझ में आई और आपने बहुत ज्ञान से हमें बहुत खुश करके आज आपने हमारी पूजा की है, हम बहुत सेटिस्फाइड हैं आपसे। और हम कहते हैं कि हम जो है ऐसे ज्ञानी पंडित के से अगर हमारी पूजा हुई है, तो हम बहुत इस बात के आभारी हैं आपके कि आप आए हमारे घर और आपने इसको हमारे घर में पूजा की है, धन्यवाद आपका। आए हाँ निकाल दो, साफ कर लो, साफ कर लो। धन्यवाद शुक्ला पंडित जी, हम आपसे मिले बहुत ही अच्छा लगा, पूजा हुई सब कुछ इसके बहाने मिलना हुआ आपसे, और इतनी अच्छी बातें आपने बताई हमें, और सब कुछ बहुत अच्छा रहा, बहुत अच्छी पूजा सब कुछ, तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ जी, तो अभी जो पूजा हुई थी, पंडित जी ने बड़े अच्छे से हर चीज़ एक्सप्लेन करी, कुछ कुछ बीच में क्वेश्चंस थे हमारे, उन्होंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करे, तो बहुत अच्छा रहा, बहुत अच्छे से पूजा हो गई, हम सेटिस्फाइड, हम पूरे सेटिस्फाइड, थैंक यू। और जैसे किसी चीज़ के बारे में हमें नहीं मालूम था, तो वो आपसे पता चला कि ये किस तरीके के, जैसे हम 7 वचन के बारे में पूछ रहे थे, तो आपने हमें बताया ठीक से कि इसका मतलब ये होता है, ये इस तरीके से होती है, इस तरह, तो संतुष्टि है हमें। हाँ बढ़िया रहा सब, सारा प्रोग्राम अप टू द मार्क से कहते हैं, फिर यू आर सेटिस्फाइड। अच्छा पंडित जी एक बात और पूछ ली आपसे, हम तो जैसे अब जैसे लड़के वाले, अब पता नहीं उनकी क्या इम्पोर्टेंट है, तो उस समय देख लेना आप कि भाई कैसे करना है क्या करना है। आम्ही आज आमचा नव्या घराचा पहिला दिवस आहे आणि खूप इच्छा होती की वास्तुपूजा करावी, त्याचं कारण हे होतं की आम्हाला कोणी सांगितलं वास्तुशास्त्राप्रमाणे हे साऊथ फेसिंग हाऊस आहे, तर आम्ही महाराजांना फोन केला आणि त्यांनी पूर्ण माहिती दिली, त्यांनी समजवलं की ह्याचं निवारण कसं करू शकतो आणि घरातली पूर्ण नेगेटिव्हिटी कशी बाहेर जाईल, त्याबद्दल छान डिस्क्रिप्शन देऊन पूजा समाप्त केली, आम्हाला खूप आवडली आणि आम्ही नेहमीच त्यांनाच बोलवत असतो, पहिले सत्यनारायणची पूजा पण केली आहे, तर वी लुकिंग फॉरवर्ड टू मोर रिलिजियस सेरेमनीज इन द हाऊस। મારો હસબન્ડ અમારા નવા ઘરની વાસ્તુ માટે અમે અમને બોલાયા હતા ઓમ શુક્લાજીને, અને એમણે અમને એમના સફિશિયન્ટ નોલેજ આપીને ઇન્ફોર્મેટિવ કથા અને પૂજા કરી, વાસ્તુ પૂજા કરી, અને ગૃહ પ્રવેશ, કલશનું જમીનમાં મૂકવાનું બધું સરસ રીતે ડિટેલમાં એક્સપ્લેન કર્યું। પૂજા સરસ રીતે સંપન્ન થઈ, અમને બધાને એકચ્યુઅલી એકદમ ઇન્ડિયા જેવી ફિલિંગ આવી રહી છે, બધું વ્યવસ્થિત એક્સપ્લેન કરીને સમજાવીને અમને આખી પૂજા સંપૂર્ણ કરી છે, સો બહુ સારી ફિલિંગ આવી રહી છે અને વી ઓલરેડી ફીલ પોઝિટિવ। થેન્ક યુ
આઈ સ્ટીલ યુઝ ગુજરાતી. ઘણી સારી લાગી પૂજા, અને પહેલી વખત ઘર લીધું છે એટલે અમને આશીર્વાદ જોઈતા હતા, અને અમને અમે અલગ અલગ ભાષા બોલવાવાળા પણ છીએ, જેના લીધે ખૂબ સારું લાગ્યું કે બધું સમજાયું કઈ રીતે છે, કઈ રીતે ભગવાનને ઇન્વાઇટ કરવાના ગરબા, અને કઈ રીતે નવગ્રહની પૂજા કરવાની ફોર ફોર અ બેટર ફ્યુચર. पंडित शुक्ला जी का बहुत शुक्रिया अदा करते हैं कि हमारी बेटी की पूजा में उन्होंने बहुत ही सिंपल, सरल और अच्छे तरीके से की पूजा, जिसमें हम सबको समझ में भी आया और पूजा की प्रक्रिया और सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे तरीके से हुई. और हम भगवान से भी आशीर्वाद लेते हैं कि हमारी बेटी के लिए सब कुछ अच्छा हो आगे. ये पूजा काफ़ी अच्छी लगी. पंडित जी को धन्यवाद कि वो आए और उन्होंने हमारे बेटे को आशीर्वाद दिया और अच्छी सरल पूजा कराई जो अच्छे से समझ में भी आई. और हम यही चाहेंगे कि पंडित जी हमें आशीर्वाद दें, हमारे बच्चे को आशीर्वाद दें और सब कुशल मंगल हो. चलो, बहुत अच्छा लगा पंडित जी आए. यूएस में भी हमें अच्छी पूजा देखने को मिली, खूब अच्छा लगा. उनका आशीर्वाद बना रहे, सारे भगवान का आशीर्वाद बना रहे और बहुत ही अच्छा लगा हमें. धन्यवाद. आप किताबी पूजा नहीं करवाते हैं, आप उसको अच्छे से समझा कर करवाते हैं, तो उसका कुछ पोर्शन जो हमें समझ आता है हम अपनी लाइफ में उसे करने की कोशिश करते हैं. और फिर जब हम बार बार पूजा करवाते हैं तो हमें वो चीज़ रिमाइंड होती रहती है, तो वी ट्राई कि वो अच्छे से हम उसको अपनी लाइफ में यूज़ कर सकें जो हमने सीखा है. जी, बहुत अच्छा.